बहुत समय पहले एक विशाल जंगल था, सोनवन। इस जंगल में पेड़ ऐसे थे जैसे आसमान को छूते हों, और नदियां ऐसे बहती थीं जैसे किसी ने चांदी की लकीरें खींच दी हों। उस जंगल का राजा था शेरू, एक बलवान लेकिन थोड़ा अकेला शेर। शेरू हमेशा कहता था, मैं जंगल का राजा हूं, मुझे किसी की जरूरत नहीं। वो दिन भर जंगल की पहाड़ी पर बैठा रहता, जहां से पूरा जंगल दिखता था। सारे जानवर उससे डरते थे, क्योंकि उसकी दहाड़ से पूरा जंगल कांप उठता था। पर असलियत यह थी कि शेरू के दिल में अकेलापन था। एक दिन पेड़ों से झूलता हुआ मोंटी बंदर आया। वो इतना बातूनी था कि पूरा जंगल उससे परेशान था। वो शेरू के पास जाकर बोला, ओए राजा साहब, आप तो बहुत बोर लगते हो, थोड़ा मुस्कुरा भी लिया करो। शेरू ने गुस्से से दहाड़ा, चुप हो जा वरना तुझे खा जाऊंगा। लेकिन मोंटी डरने की बजाय हंस पड़ा, खा लोगे तो फिर मजाक कौन करेगा। शेरू पहली बार किसी पर नहीं दहाड़ा, बल्कि थोड़ा मुस्कुराया। अगले दिन जंगल में एक जोरदार तूफान आया। पेड़ गिरने लगे, नदी उफान पर थी। शेरू अपने गुफा में छिप गया, लेकिन तभी उसने सुना, मदद करो। वो आवाज हाथी गोपी की थी। उसका बच्चा कीचड़ में फंस गया था। शेरू ने बिना सोचे छलांग लगाई, कीचड़ में उतरा और अपनी ताकत से बच्चे को बाहर निकाला। गोपी ने आंसुओं से कहा, तुम सिर्फ राजा नहीं, हमारे रक्षक हो। उस दिन के बाद शेरू को समझ आया, राजा होना मतलब डराना नहीं, बल्कि सबकी रक्षा करना है। कुछ दिन बाद जंगल में अफवाह फैली कि शेरू को अब कोई भी चुनौती दे सकता है। यह अफवाह फैलाई थी चालाक लोमड़ी लारा ने। वो खुद जंगल की नेता बनना चाहती थी। पर तभी टिटो तोता, जो सब कुछ देख रहा था, उड़कर शेरू के पास गया। राजा शेरू, लारा झूठ फैला रही है, वो सबको भड़का रही है। शेरू ने टिटो की बात मानी और सब जानवरों को बुलाकर कहा, अगर किसी को मुझसे समस्या है तो वो सामने आए, हम सब साथ मिलकर जंगल की रक्षा करेंगे। लारा चुप रह गई। सब जानवरों ने तालियां बजाईं। शेरू ने टिटो से कहा, तुम्हारी सच्चाई ने जंगल को बचाया। एक दिन जंगल में आग लग गई। हर जानवर इधर उधर भाग रहा था। छोटी गिलहरी चिक्की नदी से पानी भरकर बार बार अपनी पूंछ से आग बुझाने की कोशिश कर रही थी। शेरू ने यह देखा और बोला, इतनी छोटी होकर इतना साहस। फिर उसने दहाड़ लगाई। सब जानवर जुट गए। हाथी ने पानी फेंका, बंदर ने पत्ते लाए, पक्षियों ने उड़कर आग का फैलाव रोका। आखिरकार आग बुझ गई। शेरू बोला, आज से हर जानवर राजा है, क्योंकि हर किसी में हिम्मत है। उस दिन के बाद सोनवन जंगल में एक नया नियम बना, यहां कोई छोटा या बड़ा नहीं, सब बराबर है। अब जंगल में कोई डरता नहीं था। सब मिलकर रहते, खाते, गाते और हंसते। शेरू अब गुफा में नहीं बैठता था। वो हर दिन अपने दोस्तों के साथ खेलता था। मोंटी पेड़ों से झूलता, टिटो गीत गाता, गोपी नदी में नहाती और चिक्की सबको हंसाती। शाम ढलती तो सारे जानवर पेड़ों के नीचे बैठते और शेरू कहता, सच्चा राजा वो नहीं जो ताकतवर हो, बल्कि वो जो सबको साथ लेकर चले। और जब भी हवा चलती, जंगल के पेड़ गुनगुनाते, सोनवन हमारा घर है, यहां सब एक हैं, छोटे बड़े सब प्यारे हैं।